अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने सोचा कि मैं अपनी बहनों की करूँगी दावत और जनाब मेरी बहनों ने फिर आगे से फ़रमाइश कर दी कि आपने बिरयानी बनानी है। तो जनाब फिर मैंने शुरू हो गई अल्लाह का नाम लेके और अल्लाह का नाम लेके जब हम काम शुरू करते हैं तो अल्लाह उसमें बरकत डालता है। और आप देख रहे हैं कि मैंने बनाई है बिरयानी और ये 2 से ढाई किलो की बिरयानी है। और फिर मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि आप इसका दम खोलें और इसको जो है बिस्मिल्लाह करके प्लेटों में डालें। तो जनाब मेरे हस्बैंड ने फिर मेरा साथ दिया और मैंने साथ में बनाए शामी कबाब। और आज की स्पेशल दावत है मेरी बहन की और छोटी बहन है मेरी, बहुत प्यारी बहन है। और अपनी बहनों की मोहब्बत जो होती है वो ऐसी मोहब्बत होती है जनाब कि उसको हम लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकते। और मेरी जब अपनी बहनों के लिए या अपनी अम्मी के लिए या अब्बू के लिए जब मैं दावत करती हूँ और या मैं किसी भी गेस्ट के लिए दावत बनाती हूँ तो उसमें अल्लाह इतना टेस्ट डाल देता है जनाब कि मैं बता नहीं सकती। जो खानों में जायका आता है ना वो आम दिनों में नहीं निकलता। तो जनाब मैंने 2 जो है मसाले मिक्स करके आज कबाब बनाए हैं और मैंने इसमें जो है मलका वालों का और शान वालों का जी दोनों पैकेट डाले हैं। और मैंने बोनलेस चिकन लिए और उसके बाद मैंने फिर इसमें लहसुन अदरक डाल के प्याज डाल के और मलका और शान वालों का मसाला डाल के मैंने कुकर चढ़ा दिया चने की दाल डाल के, क्योंकि सबसे पहले कबाब बनाएंगे उसके बाद फिर हम बिरयानी की तैयारी करेंगे जनाब। तो ये सारे मसाले बिरयानी के लिए मैं रेडी कर रही हूँ और मेरा कबाब का मसाला तैयार हो चुका है और आप देख रहे हैं कि खूबसूरत सा मेरा दाल और चिकन गल चुका है और इतनी प्यारी सी खुशबू आ रही है स्पाइसी सी। और मैंने इसको चखा है और मेरे मुंह में पानी आ गया जनाब। जल्दी जल्दी इसको चॉपर पे डाल के हम चॉप कर लेंगे। और आप देख रहे हैं कि मैं प्याज और धनिया और पुदीना और हरी मिर्च जो है मैं ऊपर से चॉप करके नहीं डालूंगी, मैं इसके अंदर ही मिक्स करके और उसको भी चॉपर में डाल के चॉप कर लूँगी जी जनाब। फिर बच्चे खाते हैं ना तो मुंह में फिर वो साबुत साबुत से प्याज आते हैं और मिर्चें आती हैं तो बच्चों को मिर्चें लग जाती हैं जनाब। तो फिर इस वजह से मैंने हर चीज़ जो है चॉप कर दी है गोश्त के साथ ही मसालों के साथ। और आप भी इसी तरह किया करें और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है और मज़ा भी आता है। और फिर जो होता है वो इंसान के मुंह में अगर प्याज आ जाए तो फिर वो अच्छा नहीं लगता। तो फिर मैंने कबाब बना के इनको रख दिए साइड में और फिर मैं अब बिरयानी की तैयारी कर रही हूँ। और बिरयानी के लिए मैंने जो है लहसुन अदरक भी चॉपर में डाल के चॉप कर लिया है और उसके बाद मैंने प्याज चढ़ा दिया है, चावल मैंने भिगो दिए थे और टमाटर मैंने मोटे मोटे काट लिए ताकि इनका छिलका हम अलग कर सकें। और उसके बाद फिर प्याज जैसे ही हमारा गोल्डन होगा तो मैंने मलका वालों का जो है और शान वालों का मसाला डाल के बिरयानी का और मैं इसको भुनाई कर रही हूँ। और उसके बाद फिर हम लहसुन अदरक डाल देंगे, टमाटर डाल देंगे, चिकन डाल देंगे और फिर हम इसकी अच्छी सी भुनाई करेंगे। और जब तक भुनाई करेंगे जब तक हमारी चिकन गल नहीं जाएगी। और आप देख रहे हैं कि ये मोहब्बत होती है और रिश्ते जो होते हैं ना प्यार मोहब्बत से ही चलते हैं जनाब। और बहन भाइयों की मोहब्बत तो लाजवाल मोहब्बत होती है और ये ता क़यामत कायम रहती है और इसमें कोई कमी नहीं आती है। बस ये होता है कि इंसान एक दूसरे से दूर हो जाता है, बहन भाई शादी हो जाती है तो कोई परदेश चली जाती है बहन या कोई भाई परदेश में होता है तो ये थोड़ी सी दूरी आ जाती है बीच में। मगर ये है कि अब तो राब्ते आपको पता है वीडियो कॉल के ज़रिए तो राब्ते रहते हैं। तो फिर इससे ये होता है कि इंसान को फ़ील नहीं होता कि हम अपने बहन भाइयों से दूर हैं। तो मेरा स्पाइसी सा बिरयानी का मसाला तैयार हो चुका था और मैंने आज कोई तय नहीं लगाई है, मैंने सिंपल तरीके से पूरे चावल डाल के और चिकन के ऊपर और मैंने धनिया पुदीना डाल के और ज़र्दा रंग डाल के मैंने दम लगा दिया था। आप यकीन करें इतनी इतनी स्पाइसी बिरयानी और इतनी जायकेदार बिरयानी तैयार हुई थी मेरी कि खाने वाले बस उँगलियां चाटते रह गए। और कबाब का तो कोई जवाब ही नहीं है, कबाब तो इतने जायकेदार और इतने जूसी और स्पाइसी बने थे कि बस खाने वालों के हाथ ही नहीं रुक रहे थे खाते खाते। और जनाब आप भी मेरे तरीके से जो है ना डबल मसाला डाल के आप इसको जो है ना बनाइएगा कबाब को, आपको भी बहुत मज़ा आने वाला है। आप एक दफ़ा मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपने इसके अंदर जो कबाब के अंदर मसाला होता है वो भी आपने चॉपर में डाल के चॉप ही कर देना। और उसके साथ फिर आपने एक चटनी बनानी है, हरी चटनी जनाब, वो भी चटपटी सी। और साथ में सलाद भी आपने लाजमी काटना है क्योंकि दावत की शान जो होती है ना वो रायता, सलाद और बिरयानी और कबाब और उसके साथ फिर मीठा जनाब। मीठा तो मैंने रात को ही बना के जो है कस्टर्ड और खीर और गजरेला मैंने फ्रिज में रख दिया था ताकि वो ठंडा हो जाए। और उसके बाद फिर मैं जैसे मेरे गेस्ट आएंगे तो खाने के बाद उनको मीठा पेश करूँगी। और फिर मेहमान आ जाते हैं तो इंसान इतना बिज़ी हो जाता है कि बस फिर कुछ याद ही नहीं रहता इंसान को कि
आगे क्या करना है, बस बातों-बातों में ऐसा टाइम गुज़र जाता है कि ना सुबह का पता चलता है, ना शाम का। और फिर जब मेहमान जाने लगते हैं, तो दिल इतना उदास हो जाता है कि ऐसे लगता है कि बस अभी आए थे मेहमान और अभी चले गए। और बहन-भाइयों का रिश्ता तो ऐसा होता है कि ये सदाबहार रिश्ता होता है, और आप इसको जो है प्यार मोहब्बत से निभाएँ, तो सारी ज़िंदगी आपके बहन-भाई आपके काम आते हैं और कोई रिश्ता आपके काम नहीं आता जनाब। तो मेरे कबाब तैयार हो चुके थे, और ख़ूबसूरत से और स्पाइसी से और जूसी। और आज की दावत इतनी अच्छी, इतनी मज़ेदार हुई, और गपशप लगाते, बातें करते, पुरानी बातें, यादें अपनी ताज़ा करते-करते जो है फिर टाइम कैसे गुज़र जाता है पता ही नहीं चलता। खाने के बाद मीठा, फिर चाय, कोल्ड ड्रिंक, और उसके बाद फिर बच्चों के साथ जो है हम लोगों ने खूब गपशप लगाई, और हमने खाना भी एंजॉय किया। और आज की दावत मेरी आपको कैसी लगी, मेरी बिरयानी कैसी लगी, मेरे कबाब की रेसिपी आपको कैसी लगी, तो आप मुझे कमेंट्स करके लाज़मी बताइएगा, और मुझे लाइक्स भी कर दीजिएगा जनाब, और मुझे आप जो है सब्सक्राइब भी कर लें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।